एक और झकास चीज दिखाओ क्या? Oh no! Oh no! इतना सुकून। बेटे बेटा मौज कर दी। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। माफ करना, गुस्से में इधर उधर निकल जाता हूँ। एक्सक्यूज मी मैम, यहाँ पे वॉशरूम किस साइड है? साइड है। You for being here. बहुत बहुत धन्यवाद।